वेलकम टू माय चैनल सलीम नॉलेज में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप जानेंगे सर्दी बुखार से जुड़े शब्दों की इंग्लिश क्या होती है। बुखार, खांसी, जुकाम, छींक, सिर दर्द, कमर दर्द, पेट दर्द, गले में खराश। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो पहले सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हर आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बुखार, फीवर। खांसी, कफ। जुकाम, कोल्ड। छींक, स्नीज। सिर दर्द, हेडेक। कमर दर्द, बैक एक। पेट दर्द, स्टमक पेन। गले में खराश, सोर थ्रोट। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।